इतनी बुरी तरह से तो कोई जानवर को भी नहीं मारता है। पूरा गांव तमाशा देख रहा था, किसी ने भी उसको रोकने की कोशिश नहीं की। दोस्तों ऐसे ही आप अपना होम थिएटर खुद ठीक कर सकते हो, 1 मिनट के अंदर पता लगा सकते हो कि इसका प्रॉब्लम कहाँ पे है। तो इसके लिए जानकारी के लिए आप लोगों को वीडियो पूरा देखना पड़ेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और वीडियो आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप दिखाते हैं कैसे आप लोग घर बैठे रिपेयर कर सकते हो, पता लगा सकते हो 1 मिनट के अंदर आपके होम थिएटर का कहाँ पर खराबी हो सकता है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसके लिए आपको पीछे की तरफ जो साइड है इसका पूरा स्क्रू खोल लेना है। स्क्रू को खोलने के बाद आपको इंटरनली अंदर जाना है। तो चलिए स्क्रू को खोल लेता हूँ। आप लोगों के लिए मैं बस एक चीज़ बता देता हूँ, फर्स्ट टाइम चेक कर लेना है अगर होम थिएटर में लाइन नहीं जाता है उस कंडीशन में स्विच चेक कर लेना है। बाहर से जो स्विच होता है ना पावर का, उसको चेक कर लेना है। उसको ऑन ऑफ करके भी अगर आपका ऐसा ही प्रॉब्लम होता है तो एक बार वायर को देख लेना है। वायर देखने के बाद आप लोगों को सीधे चले जाना है इंटरनली सर्किट पे, यानी बोर्ड के अंदर। उसके लिए जाने के लिए आपको पहले ही बोला कि इसका जो सारा स्क्रू है स्क्रू को खोलना पड़ेगा। चलिए आगे मैं स्क्रू को खोल के रखा हूँ और आप लोगों को दिखा देता हूँ स्क्रू कैसे खोलता है। ओके, तो ऐसे सारे जो स्क्रू रहेगा चारों साइड में उसको खोल लेना है। और खोलने के बाद दोस्तों आपको इंटरनली अंदर जाना है और अंदर जाके पता लगाना है कहाँ पे प्रॉब्लम है। तो चलो कैसे पता लगा सकते हो आपको मैं बता रहा हूँ। तो इस होम थिएटर को मैं खोल लिया। अब खोलने के बाद यहाँ पे फर्स्ट टाइम स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को दिखाऊंगा, जिसके लिए एक मल्टीमीटर की ज़रूरत पड़ेगी आप लोगों को। बस मल्टीमीटर को इसीलिए ज़रूरत पड़ेगी कि मल्टीमीटर से ही आपको वोल्टेज मेजर करना है और वोल्टेज मेजर करने के बाद ही पता लगा सकते हो कि प्रॉब्लम कहाँ पे है। तो चलो दोस्तों, इसके लिए फर्स्ट टाइम जो चेक करना पड़ेगा वो है ट्रांसफार्मर। ठीक है, क्योंकि ट्रांसफार्मर को चेक करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ट्रांसफार्मर से हमारा मेन सप्लाई जो होता है ना वो टी-बोर्ड के अंदर जाता है। तो चलिए ट्रांसफार्मर का जो पिन है यानी 12 वोल्ट जो आउटपुट जो वायर है उसको देखो, सॉकेट को मैं खोल लिया। ठीक है, ऐसे ही आप लोगों को खोल लेना है और खोल के आप लोग मेजर करोगे। देखो कैसे मेजर करोगे, तो मल्टीमीटर को बीपी रेंज में सिलेक्ट करना है। बीपी रेंज में सिलेक्ट करना है। ठीक है, बीपी रेंज में सिलेक्ट करने के बाद बीपी रेंज यानी ओम्स में, ठीक है, सेकेंडरी सेक्शन और प्राइमरी सेक्शन दोनों सेक्शन में ओम्स मेजर करिएगा। ठीक है, अगर ऐसा प्रॉब्लम होता है कि डेथ कंडीशन, तो इस कंडीशन में देखो यहाँ पे ओम्स मेजर कर रहा हूँ मैं। ठीक है, अगर यहाँ पे ओम्स शो होगा तो हमारा जो होम थिएटर है यानी ट्रांसफार्मर है वो जिस भी साइड पे हमारा ओम्स शो होगा वो साइड हमारा सही है। तो देख लेता हूँ इस साइड सही है कि नहीं। तो देख रहे हो दोस्तों, यहाँ पे ओम्स हो रहा है। मल्टीमीटर पे आप फॉलो कीजिए, देखिए 1 ओम्स 0.8 ओम्स तक शो हो रहा है। हर एक पिन के साथ कनेक्शन होगा। ओके, एक पिन के साथ, हर एक पिन के साथ कनेक्शन रहेगा, ये होना ही चाहिए। और देखो यहाँ पे सारे जो पिन है ना, यहाँ पे टोटल कितना पिन है, यानी 5 वायर है। तो पाँचों वायर में देखिए कनेक्शन एक के साथ अलग जुड़ा हुआ है। ओके, एक के साथ एक कनेक्शन है, यानी हमारा सेकेंडरी सेक्शन सही है बिल्कुल। अब देखना ये है कि हमारा प्राइमरी सेक्शन, और प्राइमरी सेक्शन चेक करने से पहले देखो यहाँ पे कवर था, कवर को हटा दिए और इस बॉक्स के अंदर यहाँ पे देख रहे हो ना, यहाँ पे छोटा सा एक पेंच होता है, इसको खोल लो, इसके अंदर फ्यूज मिला। ओके, एक बार आप लोगों को फ्यूज भी चेक कर लेना है। और फ्यूज कैसे चेक कीजिएगा, बस सिंपल बात है, बीप रेंज पे मल्टीमीटर को यहाँ पे भी ओम शो होगा और फ्यूज जो हमारा सही रहेगा तो ओम शो होगा। देख रहे हो 0.4 ओम्स, मतलब बहुत ही लो ओम्स शो हो रहा है, ऐसा फ्यूज होता है। ठीक है, तो फ्यूज हमारा सही है क्योंकि ओम शो हो रहा है इस पर। और आगे देखो कैसे आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे जो वायर है ना इसको और हमारा ट्रांसफार्मर का दोनों वायर, इस दोनों वायर को हम लोग चेक कर लेंगे। क्या चेक करेंगे, जैसे सेकेंडरी सेक्शन में चेक किए ओम्स, इधर भी शो होगा। अगर शो होता है तो अच्छी बात है, ट्रांसफार्मर अच्छा है। अगर शो नहीं हुआ तो ट्रांसफार्मर ख़राब है। तो चलो देख लेता हूँ। तो देख रहे हो दोस्तों, ट्रांसफार्मर हमारा शो नहीं कर रहा है। ओके, ये हालांकि यहाँ पे 200 के आसपास ओम शो होता है लेकिन नहीं हो रहा है। तो चलो इसको मैं खोल लेता हूँ, इस वायर को यहाँ से खोल लिया, शोल्डर थोड़ा सा करेंगे, थोड़ा सा बस खोल गया। और खोलने के बाद इसका जितने स्क्रू था यानी ट्रांसफार्मर का, वो स्क्रू को भी खोल लिया। और खोलने के बाद अभी इसी जगह पे सेम कंडीशन में यानी सेम ट्रांसफार्मर हम लोग लगाने वाले हैं। तो चलो दिखाते हैं आप लोगों को नया जो ट्रांसफार्मर है, वो नया ट्रांसफार्मर आप लोग देखो। तो देखो सेम नया ट्रांसफार्मर है, हाँ 2 एम्पियर का है, लेकिन इसका भी 7 लूप ही है। जैसे वहाँ पे आप लोग देखें कि 7 वाट का
यानी आउटपुट जो है 5 वाट और इधर जो पावर का है वो 2 वाट, ठीक है, यानी 7 वाट हो गया। तो यहाँ पे भी देख सकते हो आप लोग 7 वाट ही है। हालांकि आप लोगों को 2 वाट दिख रहा है जो एसी के लिए है, यानी करंट वहाँ से आएगा दोनों वायर से। और इधर देख लो ना, पॉइंट किया हुआ है, यहाँ पे वायर तार नहीं लगाया लेकिन पॉइंट है 5 वाट का। ओके, तो इसको हम लोग लगा लेंगे। इसके पहले देखो यहाँ पे जो ट्रांसफार्मर का नीचे का जो नट लगाने वाला हिस्सा होता है ना, उसको थोड़ा नया में आप लोगों को दुमड़ा ना मिलेगा, लेकिन इसको ना आप लोगों को सही कर लेना है, नोच प्लस से आपको सीधा कर लेना है। और सीधा करके ना जहाँ पे ट्रांसफार्मर बैठा था पहले वाला वहीं पे बैठा देना है। अब वहाँ पे सेम टू सेम बैठाने के बाद अब हम यहाँ पे स्क्रू लगा देंगे, जो स्क्रू उसका था। तो देख रहे हो स्क्रू को मैं लगा दिया और लगाना कंप्लीट भी हो गया है। अब आगे जो प्रोसेस है वो प्रोसेस देखिए। बस इस तार कंपनी बहुत बड़ा तार दिया है, अच्छी बात है, लेकिन इतना बड़ा हम लोगों को ज़रूरी नहीं है, इसलिए थोड़ा सा इसको कट कर लेंगे। और कट करने के बाद अभी थोड़ा सा इसका वायर को छील लेंगे, ताकि हम पहले जो यानी यहाँ पे हम पहले वाला ही सिस्टम करेंगे, यानी पहले जो फ्यूज़ था ना, फ्यूज का कनेक्शन, वो फ्यूज का कनेक्शन कर देंगे। ना करेंगे तो भी चलेगा, लेकिन अगर है अंदर से आगे से है तो आप लोग कर देना। तो बस इस तार को यहाँ पे सोल्डर कर देंगे, क्योंकि ऐसे आप बेड़ अगर दे दोगे ना दोनों को पकड़ के, तो ये लूज कांटेक्ट भी हो सकता है। इसलिए सबसे अच्छी बात है कि आप लोग इसको सोल्डर कर देना। मैं चलो यहाँ पे सोल्डर कर देता हूँ, और सोल्डर करने के बाद ये बहुत ही तगड़ा से पकड़ लेगा, और आगे ना लूज होने का भी डर नहीं रहेगा कि लूज कंटेक्ट हो रहा है तो कस्टमर को भी दिक्कत होगा। ओके, और आपका नाम भी ख़राब होगा। तो चलो ऐसी कोई काम नहीं करना जिससे नाम ख़राब हो और कस्टमर को भी मतलब उसको भी दिक्कत हो। तो इसको मैं सोल्डर ही कर देता हूँ। और सोल्डर करने के बाद सोल्डर जब जम गया, थोड़ा सा कम पकड़ रहा है, कोई बात नहीं, पकड़ लेगा। तो चलो काम हो गया। ओके, तो पहले वाला सिस्टम हो गया। यहाँ पे फ्यूज का जो कनेक्शन था वो फ्यूज का कनेक्शन हम लोग फिर भी कर सकते हैं, तो कर दिए फ्यूज का कनेक्शन। क्योंकि ओवरलोड की वजह से ऐसा अगर कुछ ट्रांसफार्मर जल भी जाता है ना, तो फ्यूज अगर रहता है बहुत सेफ्टी होता है, इसलिए फ्यूज को कनेक्शन में कर दिया जो पहले था। अब उसको सेम टू सेम लगा दूंगा फ्यूज को। ओके, लगा दिया। अब जो यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो लीकेज हो गया ना, इसको भी आगे मैं कुछ ना कुछ लगा देता हूँ, यहाँ पे टेप मार देंगे। तो चलिए आगे का प्रोसेस दिखाते हैं, दूसरा वायर को कनेक्शन करके। अब ये दूसरा वायर को यहाँ पे बस जो लाइन दोनों एसी लाइन का ही है, यहाँ पे नेगेटिव पॉजिटिव कोई बात नहीं है, देख लो। यहाँ पे सोल्डर हो गया, और ये जो कवर है ना, इसको उस लीकेज के ऊपर रख देंगे। तो कवर लग रहा है हमको बहुत ढीला हो गया है, तो इसके लिए क्या करेंगे, थोड़ा सा हीट कर देंगे ताकि वहाँ पे जम जाए, इधर उधर ना हटे। ओके, तो ऐसे करने से थोड़ा सा पिचक जाएगा और नहीं हटेगा इधर उधर। और जो लीकेज है ना, वो हीटसिंक के साथ टच होने का भी डर नहीं रहे। तो चलो ऐसा हो गया कि इसका कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। अभी जो ये लीकेज है इसको मार देंगे, क्योंकि स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को दिखा देता हूँ, आप लोग बस ऐसे ही कीजिए। तो इसको थोड़ा सा टेप मार देंगे यहाँ पे, इसका लीकेज बंद हो जाएगा। और पहले ही बोले आप लोगों को कि शॉर्ट सर्किट होने का, अगर लीकेज रहेगा अंदर तो आप लोग शॉर्ट सर्किट होने का होम थिएटर बहुत डर होता है। अगर शॉर्ट सर्किट हो जाता है तो कभी भी आप लोग अगर ऑक्स मोड में चलाओगे अपने मोबाइल के साथ, आपका मोबाइल भी जल सकता है, क्योंकि मेरे साथ ऐसा हुआ है। ठीक है, तो आप लोग यहाँ पे टेप मार देता हूँ, और टेप मारने के बाद आगे चल के दिखा रहा हूँ आप लोगों को आगे क्या प्रोसेस करना है। ओके, तो हमारा जो मेन काम था वो हो गया। अभी और भी मेन काम है, आप लोगों को दिखा रहा हूँ, एक एक करके दिखा रहा हूँ आप लोगों को। आप देखो, तो दोस्तों एक मिस हो गया है। क्या मिस हो गया है, वो है हमारा 12 वोल्ट जो आउटपुट का कनेक्शन, वो कनेक्शन मिस हो गया है। क्योंकि हम लोगों को पहले ही लगाना चाहिए था, उसके बाद ट्रांसफार्मर को बैठाना था। तो फिर हम
हमको फिर ट्रांसफार्मर को खोलना पड़ेगा, क्योंकि 12 वोल्ट का जो वायर का कनेक्शन है वो मैं भूल गया। ठीक है, अगर उधर से करूँगा ना तो नीचे की साइड है नहीं खोल सकते हैं, इसलिए इसको खोलना ही पड़ेगा। चलो कोई बात नहीं, खोल लेता हूँ इसको। और देखो खोलने के बाद ना इधर देखो, ऊपर 3 कनेक्शन और नीचे 2 कनेक्शन। तो आप लोग दोस्तों सिंपली देखते हो कि 3 वायर होता है, 12 0 12। ठीक है, तो यहाँ पे अगर 5 वायर देख रहे हो ना, नीचे 2 ऊपर 3, आप लोगों को घबराने की कोई बात नहीं है, बस मैं समझा देता हूँ आप लोगों को। देखो नीचे 2 रहेगा ना, वो बड़ा बड़ा रहेगा। ठीक है, और ऊपर जो रहेगा ना वो सिंपल जैसे 12 0 12 रहता है वो ही है। तो 12 0 12 हो गया और नीचे 12 12 हो गया। ठीक है, तो आप लोगों को सेम वैसे ही कनेक्शन करना है। चलो यहाँ पे वायर से भी आप लोगों को समझा देता हूँ। तो देखो वायर को मैं कट लिया, क्योंकि उसी ट्रांसफार्मर से कट लिया ताकि हम लोगों को सॉकेट मिल जाए, जैसे ओरिजिनल में था वैसे ही ओरिजिनल जैसा हो जाए, इसलिए मैं वायर को उसी वायर सॉकेट को ले लिया। अब उस सॉकेट को लेने के बाद यहाँ पे एक एक करके मैं छील लूँगा हर एक सॉकेट तार को, हर एक वायर को हम लोग छील लेंगे। और छीलने के बाद तो उसका कवर को हटा देंगे। ओके, तो देख रहे हो यहाँ पे टोटल 5 वायर हो गया। अब आप लोगों को समझा रहा हूँ कि ये 5 वायर को कहाँ पे कैसे लगाना है। बहुत सिंपल बात है, आप लोगों को मैं समझा देता हूँ। देखो एक चीज़ ध्यान कीजिएगा कि देखिए 3 कलर यहाँ पे है, 2 कलर देखो, ब्लू 2 है और येलो 2 है। ठीक है, और ब्लैक 1 है। तो जो ब्लैक रहेगा ना वो मिडिल पे रह जाएगा, ट्रांसफार्मर का मिडिल पे लग जाएगा, क्योंकि ब्लैक जो है ना वो ग्राउंड हो गया, वो कॉमन हो गया। और ये जो येलो और आप लोग देख रहे हो ब्लू 2 करके हैं, तो नीचे ऊपर कहीं पे भी येलो इसको लगा दो एक एक लाइन पे। हाँ, आप नीचे अगर येलो कलर लगा रहे हो तो ऊपर ब्लू लगा दो दोनों, अगर ऊपर येलो लगा रहे हो तो नीचे ब्लू लगा दो दोनों। ठीक है, तो देख रहे हो दोस्तों, आप लोगों को सिंपल बात दिमाग में आ गया होगा कि 5 वायर और 3 वायर और 7 वायर अगर कुछ भी रहे तो आप लोग कैसे लगा सकते हो। बहुत सिंपल बात है। चलिए यहाँ पे देखो, जैसे ही मैं बोला कि 12 12 हो गया, तो नीचे का जो पॉइंट है ना वो 12 12 है। ठीक है, और ऊपर का जो है 12 0 12 है। तो कनेक्शन बहुत सिंपल है। अभी यहाँ पे यहाँ पे लगा देता हूँ शोल्डर, तो कम्प्लीटली यहाँ पे काम हो गया है। ओके, तो यहाँ का काम हो गया। आप देखो ये सॉकेट ओरिजिनल जैसा है वहाँ पे मैंने बोर्ड में लग जाएगा। तो चलो इसका स्क्रूप यहाँ पे इसको बैठा देता हूँ जैसे बैठा था पहले, और इसका स्क्रूप भी लगा देता हूँ। ओके, और देखो यहाँ पे 12 वोल्ट के जगह पे जो सॉकेट है ना, उसी सॉकेट को वहाँ पे जो मैं तार लगाया अभी कनेक्शन, उस कनेक्शन को वहाँ पे सॉकेट में लगा देंगे। ये देख, इसी सॉकेट में लगाना है। ओके, तो इसी सॉकेट में लगा दिए, और कनेक्शन कुछ भी बचा नहीं, बस एक कनेक्शन बचा है जो ओवर का। ठीक है, यानी बेस का जो 2 वायर है वो देखो खुला हुआ है यहाँ पे, बस इसको मैं सोल्डर कर देता हूँ। तो उस वायर को भी मैं सोल्डर कर दिया। अब सोल्डर करने के बाद ना इसको टोटली हम लोग लगा देंगे। बस इसको लगा दिए, और इसका जो स्क्रू है वो भी लगाएंगे। पहले आप लोगों को इसका फ्रंट की तरफ दिखा देते हैं कि इसका पैनल पे लाइन आ रहा है कि नहीं। ठीक है, इसका डिस्प्ले में लाइन शो हो रहा है कि नहीं। तो देखो जैसे फाइनली मैंने लाइन दे दिया सेट पे, तो पावर ऑन देने के बाद ही देखो यहाँ पे स्क्रीन पे देखो लाइट आ चुका है, यानी हमारा होम थिएटर जो है बिल्कुल सही हो चुका है। और आगे देखते हैं कि इसका साउंड सिस्टम कैसा आ रहा है। ओके, तो देख रहे हो दोस्तों, आप घर बैठे काम सीख सकते हो और घर बैठे काम कर सकते हो और पता भी लगा सकते हो कैसे इसका इतनी बुरी तरह से तो कोई जानवर को भी नहीं मारता है। बस जो साउंड भी बिल्कुल सही आ रहा है। तो बस आज के लिए इतना ही, उसको रोकने की मिलते हैं अगले कोशिश वीडियो नहीं के साथ। की। बाय, जय हिंद। तुझे मालूम नहीं है कितनी बार उसने पीठ पे मुझे मारा।